क्या आप जानते हैं कई बार वर्कर प्लेन के इंजन को साफ करने के लिए चालू इंजन पर पानी डालकर कुछ इस तरह धोते हैं, लेकिन प्लेन का इंजन जब चलता है तो एक कार को भी अपने अंदर खींच लेता है। तो आखिर ये इंजन इन लोगों को अपने अंदर क्यों नहीं खींच पाता? ये लोग तो कई बार अपने हाथ से एरोप्लेन के इंजन को रोक भी देते हैं। और तो और प्लेन के इंजन को आखिर धोना क्यों जरूरी है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, एक एरोप्लेन प्रदूषण से भरे हुए आसमान में उड़ता है, जिससे धूल मिट्टी इसके टरबाइन पर चिपक कर लगातार जमा होती रहती है। ऐसे में अगर इसको साफ नहीं किया जाएगा तो ये खराब भी हो सकता है। लेकिन इंजन को इस तरह डिजाइन किया जाता है कि बारिश का पानी इसके अंदर नहीं जा सकता, इसीलिए कुछ इस तरीके की पाइप को से जोड़ा जाता है। वहीं धोते टाइम ये वर्कर के लिए खतरनाक इसलिए नहीं होता क्योंकि इसे काफी कम स्पीड से चलाया जाता है। पूरी स्पीड में इंसान तो क्या अपने आसपास रखे हुए सभी सामान को अपने अंदर खींच ले